ऐड करवाओ इसके अंदर कुछ ये ऐड करो किसको करना है? बीपी हो गई बीपी 229 वाली सीट ब्रांच उसमें जमा करा दो साइड से। जी सर, तो कोरोना को लेकर नई गाइडलाइंस आई हैं और क्या आम जन से अपील करना चाहेंगे? आम जन से अपील यही करना चाहेंगे, भयभीत ना हो। जो भी कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का जो गाइडलाइन है कि सोशल डिस्टेंस होनी चाहिए, बार बार हाथ धोने चाहिए, कहीं भीड़ इलाके में जाए मास्क लगाना चाहिए, इसके संदर्भ में जो पुरानी गाइडलाइन थी वही गाइडलाइन अब तक लागू की जानी है। इसमें जो भी ILI इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस हो या सारी सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के कोई भी मरीज हो, उन सभी के सैंपल लिए जाने हैं। जो भी कोई पॉजिटिव आता है उसको जीनोमिक सीक्वेंस किए जाने हैं। तो जो भी हमारे जो टेस्टिंग के सैंपलिंग है वो हमने बढ़ाने हैं और हो सके तो फीवर जो कॉर्नर है पहले लगाया हुआ था उसको एक्टिवेट करना है, वार रूम एक्टिवेट करना है। जो हमारे जितने भी लॉजिस्टिक हैं जैसे कि हमारी N95 मास्क हैं, PP किट हैं, वेंटिलेटर है, कंसंट्रेटर है, ये सभी को हमने फिजिकली देख करके इनको फंक्शनल रखना है। हमारा PSA प्लांट है, PSA प्लांट की हमने लीकेज देखनी है, एयर क्वालिटी देखनी है, वो फंक्शनल होना चाहिए। तो जितनी भी हमारी तैयारियां थी कोविड में उनको सभी को तैयार करके एक्टिव रखना है। अभी तक कोई चिंता की बात नहीं है, लेकिन जो JN1 जो है वो इतना कोई डाटा नहीं है कि वो सीवियर हो, लेकिन वो जल्दी जो ट्रांसमिबिलिटी है, स्प्रेडिंग की कैपेबिलिटी है, वो कंपैरेटिवली और से ज़्यादा है। अभी तक हमारे जो कोविड के जो टेस्ट हुए हैं वो हमारे गुरुग्राम में ही पॉजिटिव आए हैं। उनकी एक्टिव केस अभी 8 हैं। जितने भी उनकी अगर जीनोमिक सीक्वेंस में JN1 आता है तो वो आपको बता दिया जाएगा। अभी तक हमारे भिवानी में कोई भी पॉजिटिव केस नहीं आया है, लेकिन हमारी जो तैयारी पूरी है, हमने सभी जो डॉक्टर हैं उनको बता दिया कि जो गाइडलाइन के अनुसार टेस्टिंग करवाएं और हमारी जो कैपेसिटी है वो एक दिन में हम 500 से लेकर 1000 तक टेस्ट कर सकते हैं। तो टेस्टिंग कैपेसिटी हमारी RT-PCR की पूरी है और आसपास के जो डिस्ट्रिक्ट के भी हम टेस्ट कर रहे हैं। तो ये जितनी हमारी कैपेसिटी है उसके अनुसार हम काम करते हुए जनता का पूरी सहयोग करेंगे। और जनता से अपील है कि जो भी खांसी जुकाम बुखार हो वो अपना कोविड का टेस्ट करवाएं, पैनिक ना हो, सावधानी जरूर बरतें। सर, हॉस्पिटल में अपने किस प्रकार की जो व्यवस्थाएं हैं, पिछली बार बड़ा अच्छा रहा था, अब की बार किस प्रकार की मैनेजमेंट? हमने कमेटियां बना दी गई हैं कि वो PP किट लॉजिस्टिक कौन देखेगा, HR कौन देगा, इक्विपमेंट कौन देखेगा, सभी की हमने कमेटियां बना दी गई हैं। और हमने सभी जो जिसमें फिजिशियन है, पीडियाट्रिशियन है, जहाँ पेशेंट टू पेशेंट कंटैक्ट होता है चाहे सिम्टोमेटिक, वो मास्क लगाएं और वहाँ सैनिटाइजर हो। तो ये जो भी प्रोटोकॉल है सोशल डिस्टेंस मेंटेन करके रखें। तो तैयारी हमारी हो गई है और सभी को गाइडलाइन बता दी गई है। तो उसको हम ये चाहते हैं कि सभी लोग, जैसे कि ब्याह शादी का जो सीजन होता है उसमें भी जो भी खांसी का मरीज है कफ एटिकेट का सावधानी देखते हुए उसका प्रयोग करें, वो मास्क लगाकर जाएं। तो हम सावधानी के द्वारा ही कोविड पे जैसे कि पहले हमने विजय पाई थी, इसको भी हम फेस करने के लिए तैयार हैं। सर, नया साल आ रहा है, आम जन से, शहरवासियों से क्या अपील करेंगे? आम जन से यही अपील है कि हमारा जो नया साल है सभी के लिए सुखदायी और खुशहाल हो और हम की सभी की जिम्मेदारी है हम प्रकृति से इसका जो हम नुकसान कर रहे हैं उसको नुकसान ना पहुंचने दें। हम एयर पोल्यूशन को कम करें, जल प्रदूषण है उसको कम करें और हमारे जो खाद डाल के जो ज़्यादा ऑर्गेनिक खाद का ज़्यादा प्रयोग करें ताकि
हमें हेल्दी खाना मिले, हेल्दी पानी मिले, हमारा स्वास्थ्य ठीक रहेगा तो हम अच्छी तरह काम करेंगे। और ये जब भी स्वस्थ रहने की जब भी संभव है जब हम प्रकृति का ध्यान रखेंगे। कि अगर हमारा प्रकृति में ध्यान नहीं रखते, जैसे कि सिंगल यूज प्लास्टिक है उसका प्रयोग ना करें, और हम कूड़ा है, पराली है, वो जलाएं नहीं, तो हमारा कर्तव्य बनता है कि हम प्रकृति का ध्यान रखें, क्योंकि प्रकृति हमारे को देती ही जा रही है। और अगर हम इसका ध्यान नहीं रखेंगे तो वो शरीर के पर ही दुष्प्रभाव पड़ेगा। इसमें जो हमारी सभी से प्रार्थना है कि अभी हम सावधानी अभी से बरतेंगे तो हम कोविड से होने से बच सकते हैं। कि जैसे कि कोई भीड़ भाड़ इलाके में जाते हैं तो वो मास्क लगाएं, और जो सरफेस है उसको टच ना करें। अगर टच हो जाए तो सैनिटाइजर का प्रयोग करें। सैनिटाइजर नहीं है तो साबुन के पानी से, सोप से हम उसको साफ कर लें, क्योंकि हैंड जो होते हैं वही जिम्मेदार होता है इन्फेक्शन को फैलाने के लिए। तो आप सभी से प्रार्थना है कि भीड़ भाड़ इलाके में ना जाएं, मास्क लगाएं और बार बार हाथ धोएं। किस चीज़ की, किस विषय पे? अच्छा अच्छा।